हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का हमारा यूट्यूब चैनल मम्मी की रसोई में। तो चलिए आज हम आप लोगों के साथ कुछ ऐसे नुस्खे शेयर करने जा रहे हैं जो खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार में बहुत ही कारगर सिद्ध होता है। अभी तो सर्दियों का सीजन आ चुका है, हर घर में सर्दी, खांसी, जुकाम तो चल ही रहा है। तो उसी के लिए देखिए हम 2 बड़े साइज प्याज लिए हैं, इसे एकदम बारीक कट कर लिए हैं। 2 इंच अदरक का टुकड़ा लिए हैं, इसे भी हम कद्दूकस कर लिए हैं। ये देखिए 10 से 15 हम लहसुन की कलियां लिए हैं, इसे हम एकदम पतले पतले पीसेस में कट कर लिए हैं। ये हम घर का बनाया हुआ देसी घी यूज कर रहे हैं, 2 से 3 टेबल स्पून होगा। यदि आप लोगों का हमारा घी का वीडियो चाहिए तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं। ये देखिए ये हम तड़का पैन लिए हैं, ये मेरा पैन गर्म हो चुका है। अब इसमें हम घी डाल देंगे। अच्छे से इसको हम इसमें थोड़ा, हमारा घी गर्म हो चुका है, इसमें हम लहसुन की बारीक कटी हुई कलियां डाल देंगे। अब इसमें हम अदरक डाल देंगे और सभी प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे। इसे चला चला के हम इसे हल्का गोल्डन होने तक पकाएंगे। याद रखें हमेशा गैस का फ्लेम एकदम लो ही रखें ताकि मेरा प्याज, अदरक, लहसुन अच्छे से घी में पक जाए। ये देखिए हमारा प्याज कितना अच्छी तरह से भुन रहा है घी में। अब इसमें हम डालेंगे 1/4 काली मिर्च पाउडर और ½ टीस्पून हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक। ये देखिए ये हम सेंधा नमक लिए हैं। सबको अच्छी से मिक्स करेंगे और एकदम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे एकदम धीमी धीमी गैस पर ही पकाएंगे ताकि तले में जले नहीं। देखिए हमको इसको पकाते हुए 3 से 4 मिनट हो चुका, कितना अच्छा कलर आया है ना। अब गैस को हम बंद कर देंगे। यदि आपसे ज़्यादा घी चला गया हो, एक्स्ट्रा घी इसमें ज़्यादा दिख रहा हो तो इसको एक कटोरी में निकाल लीजिएगा। किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, चावल रोटी। ये घी हानि नहीं करेगा, ये बहुत ही फायदा करेगा। नहीं निकाल रहे हैं, आप देख सकते हैं। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें गैस बंद करके थोड़ा सा गुड़ डाल दीजिए, बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा और बहुत अच्छे से खा लेंगे। हम बड़ों के लिए बना रहे हैं इसलिए हम इसमें गुड़ नहीं डाल रहे हैं। यदि आप लोगों को हमारा ये नुस्खा पसंद आए तो आप इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और आप भी ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें।